Hello all of you, welcome to our channel Study for RAS. In this video, we will continue our question and answers of prelims 2018's discussion and with full analysis. And in this video, we will continue from question number 41. Do watch our two videos on the analysis of prelims 2018. Video number 1 includes 10 questions and video number 2 includes 40 questions. So in this video, we will continue after question number 41. Do focus on the screen. Question number 41 says that select the correct chronological order of the following judgments dealing with the fundamental rights. When we deal with fundamental rights, when I teach you fundamental rights, when we will study fundamental rights, we will read about these questions, these cases. First case is Golaknath versus State of Punjab, and this case was of 1967. Keshwanand Bharti case, KBC case, you all know, 1973. Minerva Mills case is of 1980, and A.K. Gopalan versus State of Madras is of 1950. Means D is the first choice and A is the second choice. Yani ke answer iska hai 3. Which of the following were members of Swarn Singh Committee 1976? Dekhi, Swarn Singh Committee fundamental duties jo hamare constitution mein jo include ki gayi thi, part jo hai aapka 4 A जो है वो fundamental duties है, वो स्वर्ण सिंह कमेटी के recommendations पे ही उसको include किया गया था. तो उसमें देखिए हरिदेव जोशी को छोड़ के सभी लोग थे, यानी कि जहाँ पे C हो आप उसको eliminate कर दीजिए. इसका answer है 3. Okay, answer is 3, A, B and D. Next, which of the following pairs is not correctly matched in terms of the power of the President of India to make regulation for certain UTs under Article 240 of the Indian Constitution? It is a very factual question and iska answer hai 3, 241C, okay, Puducherry, okay. Next, question number 44. On which of the following dates the President of India, using his powers, declared by proclamation that a grave emergency existed where the security of India was threatened by internal disturbance? So its right answer is 25th of June 1975, and after this emergency jo hai hamare desh mein lagu hui thi. 45 number question. Article 87 जो है उसके अंदर जो President of India है address करता है Parliament को, तो Parliament की किन houses को करता है? Joint houses को करता है, single को करता है, कैसे करता है? तो देखिए दोनों houses जब assembled होते हैं together, ठीक है, लोकसभा और राज्यसभा दोनों जब together assembled होते हैं उसको जो है President जो है address करता है, और इसके बाद में जो है दोनों houses के अंदर thank you जो motion होता है, motion of thanks, ठीक है, वो जो है proceed होता है. Next question is, under article, under rule 377 of the rules and procedure and conduct of the business in Lok Sabha, the maximum number of matters that can be raised by Lok Sabha members in one day. Ek din mein Lok Sabha ke members kitna jo hai matters ko raise kar sakte hain, to iska answer hai 20. Which of the following are financial committees of Indian Parliament? देखिए इसका जो आंसर है, लोगों ने सोचा कि Joint Committee on Salaries and Allowances for Members of Parliament, MP के लिए जो salaries और allowances की जो committee थी वो भी इसके अंदर होगी, जबकि ये इसका गलत था, ठीक है. तो elimination method से अपन करेंगे तो ये तीन आंसर गलत हो जाते हैं, यानी कि सही आंसर क्या है इसका 3, A, B and C. Okay, now move further. The CAG यानी Comptroller and Auditor General, Article 148, you know about this. ये constitutional body है, ठीक है. सबसे famous CAG कौन है ये आप मुझे comments में लिख के बताएंगे कि who is the most famous CAG of India. And अभी CAG कौन है उसका नाम भी आप बताएंगे हमें, उनका नाम भी आप लिखेंगे comment section में. तो इनको जो remove करने का जो procedure है वो किसके similar है? तो Judge of Supreme Court, ये आपको सबको पता है. जो पॉलिटी की हमने एक बुक बताई थी लक्ष्मीकांत, उसके अंदर ही एज इट इज़ दे रखा है. इट इज़ अ वेरी फैक्चुअल एंड वेरी जनरल क्वेश्चन. सीवीसी यानी सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, ये जो है किसकी कमेटी की रिकमेंडेशन पे जो है बनाया गया था, सेटअप हुआ था? आंसर इज संथानम कमेटी. आंसर इज 3. मूव फर्दर. PIL, कंसेप्ट ऑफ PIL वॉज ओरिजिनेटेड. देखिए जो PIL है उसको कहते हैं पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन. इंडिया के अंदर जो जस्टिस PN भगवती और जस्टिस कृष्ण अय्यर वो जो हैं इसके फाउंडिंग फादर्स कहे जाते हैं, और ये जो कॉन्सेप्ट है हमने USA से लिया है. कहाँ से? USA से, ठीक है. विच ऑफ द फॉलोइंग टर्मिनोलॉजी इज आर मेंशन्ड इन द प्रीएम्बल ऑफ द राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2005. देखिए RTI एक्ट जो है आपके मेंस के सिलेबस के अंदर भी है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है उस दृष्टि से भी. तो आप देखिए इसका जो राइट आंसर है वो सारे हैं, ये सभी जो हैं इसके
ऑब्जेक्टिव्स के अंदर जो है टर्मिनोलॉजी है वो उसके प्रीएम्बल में मेंशनड है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इस टाइप का क्वेश्चन जो है जिसमें ऑथर्स और बुक्स को आपको मैच करना है। इफ़ यू नो दिस आंसर्स देन यू नो, एंड इफ़ यू डोंट नो देन डोंट गो फॉर द वाइल्ड गैसेस। दिस इज द सिंपल ट्रिक। ओके, सो क्वेश्चन नंबर, इन क्वेश्चन नंबर 52 अतुल कोहली रोड द बुक द सक्सेस ऑफ इंडियाज डेमोक्रेसी। ग्रैनविल ऑस्टिन्स बुक इज डेमोक्रेटिक वर्किंग ऑफ वर्किंग अ डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन अ हिस्ट्री ऑफ द पब्लिक इंडियन एक्सपीरियंस। सो इट्स आंसर इज 3। ओके, अंडर द प्रोविजंस ऑफ आर्टिकल 368(2) ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। 368 यू नो अमेंडमेंट, ठीक है, अमेंडमेंट जो है उसको 368 में दे रखा है उस आर्टिकल में। तो 368(2) ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, इफ़ अ बिल कम्स टू राजस्थान लेजिस्लेटिव असेंबली आफ्टर पासिंग बाय पार्लियामेंट ऑफ इंडिया फॉर रेजोल्यूशन टू रेक्टिफाई, देन वॉट आर द ऑप्शन, वॉट कैन बी डन। तो देखिए इसमें क्या क्या किया जा सकता है वो आपको पता होना चाहिए। सबसे पहली चीज, रिजोल्यूशन कैन बी पास्ड बाय असेंबली, येस। रिजोल्यूशन कैन बी रिजेक्टेड बाय असेंबली, येस ऑफ कोर्स। नो अमेंडमेंट शैल बी प्रोसेस, या तो पास करे या उसको रिजेक्ट करे या फिर कोई अमेंडमेंट ना करे, तीनों सही हैं। तो इसका आंसर है 4, ए बी एंड सी। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग एक्ट या रूल ऑफ द राजस्थान हैज़ अ प्रोविजन ऑफ अ जॉइंट मीटिंग ऑफ ग्राम सभा। सो इट्स राइट आंसर इज राजस्थान पंचायती राज मॉडिफिकेशन ऑफ प्रोविजंस, जो रूल्स हैं 2011, ये इसका सही आंसर है। विच ऑफ द फॉलोइंग चीफ मिनिस्टर्स आर नॉट हेल्ड द पोस्ट ऑफ लीडर ऑफ अपोजिशन। यू नो अबाउट द लीडर ऑफ अपोजिशन, इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पोस्ट। तो राजस्थान के लिए जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसमें ये पोस्ट किन दोनों ने नहीं कभी भी जो है ऑक्यूपाई की है, कभी भी इनको नहीं मिली है, वो है शिवचरण माथुर और अशोक गहलोत जी। तो बी एंड सी इज द राइट आंसर, आंसर इज 2। After receiving complaint against following office bearers, लोकायुक्त ऑफ राजस्थान कैन नॉट मेक इन्वेस्टिगेशन। लोकायुक्त का जो एम्बिट है, देखिए लोकायुक्त का जो ये एम्बिट है, jurisdiction है, उसमें मेंस 2000 जो आपका 18 है उसमें भी सवाल जो है 19 वाला जो है उसमें भी क्वेश्चन आया है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सरपंच एंड पंच। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर करेक्ट इन कंटेक्स्ट टू राजस्थान स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन। तो इसका आंसर आप देखिए जो है वो है ए बी एंड ए बी एंड डी इज़ करेक्ट। ठीक है, तो इसका आंसर है ये ए बी एंड डी आर करेक्ट, सी इज़ नॉट द राइट आंसर, क्योंकि ये जो अमेंडमेंट एक्ट है इसमें जो बदलाव किया गया उसमें मेंबर्स की संख्या चेंज की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया हैज़ नॉट वर्कड इन राजस्थान हाई कोर्ट एज अ जज। कौन से ऐसे जज हैं जिन्होंने राजस्थान हाई कोर्ट में जो है वर्क नहीं किया है। तो इसका आंसर है आर सी लाहौटी। नेक्स्ट, हु अमंग द फॉलोइंग हैज़ हेल्ड द पोस्ट ऑफ प्रोटेम स्पीकर एंड डेप्यूटी स्पीकर ऑफ राजस्थान लेजिस्लेटिव असेंबली। ये तीनों पोस्ट किसने जो है हेल्ड की थी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है पूनम चंद बिश्नोई जी। 60 नंबर का क्वेश्चन देखिए, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर करेक्ट इन रेफरेंस टू रूल ऑफ प्रोसीजर फॉर मोशन फॉर एडजर्नमेंट ऑन अ मैटर ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस इन राजस्थान लेजिस्लेटिव असेंबली। सो इट्स आंसर इज 3, ए सी एंड डी। ए सी एंड डी, बी इज नॉट द राइट आंसर। द मोशन शैल रेज अ क्वेश्चन ऑफ प्रिविलेज, दिस इज नॉट द राइट आंसर इन दिस। नेक्स्ट, अंडर द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन ऑन अ बिल रिकमेंडेशन ऑफ द गवर्नर वॉज रिक्वायर्ड, बट विदाउट रिकमेंडेशन ऑफ गवर्नर इट वॉज इंट्रोड्यूस्ड इन राजस्थान लेजिस्लेटिव असेंबली एंड पास्ड बाय इट एंड सेंड टू द गवर्नर नाउ। अब गवर्नर के पास में क्या ऑप्शन है कि वो क्या कर सकते हैं। तो देखिए, वेयर असेंट टू दैट एक्ट वॉज गिवन बाय गवर्नर शैल नॉट बी इनवैलिड। सो दिस इज द राइट आंसर, आंसर नंबर 1। जीएसटी, यू नो अबाउट द जीएसटी गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। ये एक इनडायरेक्ट जितने भी टैक्सेस हैं हमारे पास में, वैट वगैरह, उन सबको जो है सब्स्यूम किया है इसने। ठीक है, और ये एक डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है। ठीक है, और इसके अंदर जो है 0%, 12%, 18% और 22% जो है टैक्स के स्लैब बनाए गए हैं। जो गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उन्होंने अल्कोहल, इलेक्ट्रिसिटी और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स इसको इसमें इंक्लूड नहीं करने के लिए रिकमेंड किया था। उनकी डिमांड थी कि इनको रिकमेंड जो है इंक्लूड नहीं किया जाए। तो ओनली प्रोडक्ट बचता हुआ है घी। ठीक है, नेक्स्ट 63 नंबर क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग फिक्स्ड द 4% इन्फ्लेशन टारगेट इन इंडिया विथ टॉलरेंस लेवल ऑफ प्लस माइनस 2% फॉर द पीरियड ऑफ 2016 to 2021। सो विच इज़ द राइट आंसर फॉर दिस। इसका जो राइट आंसर है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का टारगेट है कि इन्फ्लेशन को जो है इस रेट पर जो है रखा जाए। सो दिस इज़ द राइट आंसर।
Next question, in terms of the share in FDI equity inflows in India during 2016 and 17, which of the following countries is on the top? So Mauritius is on the, I'm so sorry for this, Mauritius is on the top level. Why companies, ये जो है जीके का, करंट जीके का सवाल है. Why companies go for business process re-engineering with the help of technology? देखिए companies जो होती हैं वो अपने re-technology में क्यों जाती हैं, technology को क्यों अपने business के अंदर वो जो है incorporate करती हैं, तो reasons देखते चलिए. Customers demand and expectations are continuously increasing. That is very true. Customers की demand बढ़ रही है obviously. It being leveraged to provide competitive edge in products and services at low cost. This is also true. The pace of change has accelerated with the liberalization of economies world over. This is also true. So answer is 4. Answer is 4. All of these are true. Next, question number 66. The most volatile part of the organized money market in India is? जो सबसे ज़्यादा volatile part है money market का वो कौन सा है? तो देखिए call money जो है वो most volatile है. ठीक है? Next question, which of the following is not included in the revenue account of union budget? Union budget ke revenue account mein kaun si cheez nahi included hai? To small savings. Small savings isme included nahi hai. 11th five year plan emphasized on. Dekhiye jab maine prelims ka jo syllabus discuss kiya tha, I have talked about that five year plans are there in your syllabus, so you have to prepare about them and very factual questions are asked. So this question is also from that part only. So its right answer is faster and more inclusive growth. Okay. Now question is of assertion and reasoning. Cost push inflation is caused by shift in aggregate supply curve, and reason is shift in aggregate supply curve takes place because of increase in wages. So the right answer for this is both A and R are true, and R is the correct explanation of A. Okay. बेस ईयर आपको बताना है. 70 नंबर का क्वेश्चन देखिए. होलसेल प्राइस इंडेक्स WPI जो कि इन्फ्लेशन को हम मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं, राजस्थान में जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है उसका बेस ईयर क्या है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इकोनॉमिक रिव्यू में इजीली मिल जाता है. इसका आंसर है 1999 to 2000. ओके, इट इज़ अ वेरी इजी क्वेश्चन. GSDP यानी ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट एट कॉन्स्टेंट प्राइसेस 2011-12 फॉर द ईयर 2017-18 इन राजस्थान वॉज 7.16. ये भी इकोनॉमिक रिव्यू से लिया हुआ क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन है. 72. विच ऑफ द फॉलोइंग आइटम प्रोवाइड मैक्सिमम रेवेन्यू इन द रेवेन्यू रिसिप्ट्स ऑफ राजस्थान बजट इन रीसेंट ईयर्स? तो ये है स्टेट्स टैक्स रेवेन्यू, जो टैक्स है वहाँ से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू हमें मिला है. नेक्स्ट 73 नंबर क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग थर्मल पावर प्रोजेक्ट्स हैज़ द हाइएस्ट इंस्टॉल्ड कैपेसिटी स्ट्रेंथ? दिस इज सूरतगढ़. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान गवर्नमेंट हैज़ एस्टैब्लिश द फर्स्ट स्किल यूनिवर्सिटी. ओके, स्किल इंडिया मिशन के तहत जो है स्किल यूनिवर्सिटी जो है राजस्थान में बनी है. कहाँ पे इसको एस्टैब्लिश किया गया है? करंट जीके का क्वेश्चन, इट इज़ इन जयपुर. ओके, हाँ. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट द यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन USP ऑफ राजस्थान टूरिज्म? लुक, वी हैव पैलेस ऑन व्हील्स, we have fort palaces and havelis, we have fairs and festival. So the right answer is medical tourism, because we do not have a developed medical tourism. Next, which of the following is not considered as oil field of Rajasthan? So look, which is the right answer for this question? So you know about this question, ये ऐसा question जो है पिछले साल भी पूछा गया था. तो इसका जो right answer है वो है गंगा. ये जो है एक oil field जो है नहीं है. NCLP नेशनल लेक कंजर्वेशन प्रोग्राम, इसमें से इसके अंदर जितनी भी लेक्स हैं कौन सी लेक जो है इंक्लूडेड नहीं है? तो स्वरूप सागर लेक इज़ नॉट इंक्लूडेड इन दिस क्वेश्चन नंबर, दिस थर्ड वन इज द राइट आंसर, थर्ड. गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम, कौन सी स्कीम है? पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम फॉर स्टूडेंट्स ऑफ माइनॉरिटी कम्युनिटीज़. ठीक है, provide financial assistance to those having a combination of parental income and percentage of marks in previous examination. ये combination क्या है, मतलब क्या उसकी ज़रूरत जो mandatory condition है उसके according ही आपको scholarship मिलेगा. तो ये इसका आंसर है 3. लेस देन 2 लाख रुपीज़ जो इनकम होनी चाहिए और एटलीस्ट 50% जो है मार्क्स आने चाहिए. मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ स्वावलंबन योजना इन राजस्थान इज़, स्वावलंबन योजना जो है उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? टू इम्प्रूव द लिविंग स्टैंडर्ड ऑफ पुअर वुमेन, विडोज, सेपरेटेड वुमेन एंड रूरल वुमेन. ओके, नेक्स्ट, मिटिगेटिंग पॉवर्टी इन वेस्टर्न राजस्थान एम पावर प्रोग्राम इज सपोर्टेड बाय
So in economic review, this question is taken from directly from economic review. Answer is IFED, an international fund for agricultural development, and Ratan Tata Trust. 81. In which of the following projects for the first time sprinkler irrigation system has been made compulsorily in the Rajasthan? So its right answer is Narmada Canal project. Which of the following is an example of non-cellulosic fiber? So its answer is nylon. The waves used in common TV remote rays are, वो कौन सी rays होती हैं? आप बताइए. इसकी rays होती हैं infrared rays, okay? जो रिमोट में हम टीवी रिमोट में यूज़ करते हैं. विच मेटल इज जनरली यूज फॉर कोटिंग ऑफ ब्रास यूटेंसिल टू प्रिवेंट इट फ्रॉम कॉपर कंटामिनेशन. लुक, कोरोजन इज अ पार्ट ऑफ योर मेन सिलेबस, ओके, इन साइंस. हेयर जो है हम टिन का यूज़ करते हैं कॉपर से कंटामिनेशन को बचाने के लिए, ठीक है. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज वेव्स ऑफ अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेंसी UHF रेंज नॉर्मली प्रोपागेट बाय. सो दीज वेव्स जो हैं वो प्रोपागेट होती हैं आपकी स्पेस वेव्स के द्वारा. द मशीन लैंग्वेज ऑफ कंप्यूटर इज बेस्ड ऑन. जो कंप्यूटर की मशीन लैंग्वेज है वो किस पे बेस्ड होती हैं? ये है आपकी बुलियन अलजेब्रा. विच ऑफ द फॉलोइंग डिफरेंस बिटवीन ब्लूटूथ एंड वाईफाई इज करेक्ट. ब्लूटूथ और वाईफाई में क्या डिफरेंस है? तो देखिए, ब्लूटूथ जो है वो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ जो है उसका रेडियो फ्रिक्वेंसी बैंड यूज़ करता है, जबकि वाईफाई जो है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ से या 5 गीगाहर्ट्ज़ जो फ्रिक्वेंसी बैंड है उसको यूज़ करता है. तो ये मेन डिफरेंस है. नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो के सेंटर्स और लोकेशन है. विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर जो है त्रिवेंद्रम केरला में, एब्सोल्युटली. यूआर राव सैटेलाइट सेंटर जो है वो बेंगलुरु में है, इट इज़ राइट. नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर देहरादून में, ये गलत है. ये भी गलत है. इसका आंसर है 1 A and B ओनली. नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग पॉली हर्बल प्रोडक्ट हैज़ नॉट बीन डेवलप्ड बाय द डिफेंस DRDO. देखिए, DRDO जो है वो आपके मेंस के सिलेबस में भी है, और वेपन्स के अलावा जो DRDO कंट्रीब्यूशन है वो आपके सिलेबस के अंदर है. तो इसका जो राइट आंसर है वो है नॉकडर्मा, ठीक है, नॉकडर्मा. India's first beyond visual range BVR air to air missile indigenously designed and developed by defense research and DRDO के द्वारा. तो कौन सा है BVR? वो है आपका अस्त्र मिसाइल, ठीक है. नेक्स्ट, हाउ मेनी सैटेलाइट्स वर लॉन्च्ड सक्सेसफुली बाय PSLV C-37 इन अ सिंगल फ्लाइट ऑन 15th February 2017. इट्स राइट आंसर इज 104. इट वॉज अ वेरी पॉपुलर क्वेश्चन इन करंट अफेयर्स. A particle having at least one dimension less than 10^-7 is known as, उसको आप क्या कहेंगे 10^-7 को? So इसका right answer जो है वो है नैनो पार्टिकल, ओके. राइट आंसर इज नैनो पार्टिकल. नेक्स्ट इज मैच द कॉलम वन एंड विथ कॉलम सेकेंड एंड चूज द करेक्ट आंसर यूजिंग द कोड्स गिवन बिलो. ग्रेप शुगर किस में होती है ये आपको पता करना है. ग्रेप शुगर जो होती है ग्लूकोस में, फ्रूट शुगर फ्रक्टोस, ओके, एंड मिल्क शुगर लैक्टोस, टेबल शुगर सुक्रोस, एंड स्टीविया इज नेचुरल स्वीटनर ऑब्वियसली. तो इट्स आंसर इज 3. इन ह्यूमंस ट्राइसोमी ऑफ क्रोमोसोम नंबर 21 इज रिस्पॉन्सिबल फॉर. लुक, वी विल लर्न अबाउट द हेरिडिटरी डिजीजेस या जेनेटिक जो डिजीजेज होती हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे. तो उसके अनुसार जो है 21 जो आपका क्रोमोसोम है उसकी ट्राइसोमी के कारण जो है जो बीमारी होती है उसको कहते हैं डाउन सिंड्रोम. द टोटल अमाउंट ऑफ ग्रीन हाउस गैसेज प्रोड्यूस टू डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली सपोर्ट ह्यूमन एक्टिविटीज इज रेफर टू एज, उसको आप क्या कहेंगे? उसे हम कार्बन फुटप्रिंट कहते हैं. नेक्स्ट, 96 नंबर क्वेश्चन, विच ऑफ अमंग द फॉलोइंग एनवायरमेंटल पॉल्यूटेंट्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर एसिड रेन. इट इज़ वेरी जनरल क्वेश्चन एंड ऑल पीपल यू मस्ट नो, नाइट्रस ऑक्साइड एंड सल्फर डाइऑक्साइड. 97 नंबर क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग प्लांट ग्रोन इन नॉन फॉरेस्ट एरिया हैज़ बीन ओमिटेड फ्रॉम द डेफिनेशन ऑफ ट्रीज इन द इंडियन फॉरेस्ट अमेंडमेंट एक्ट 2017. देखिए, ये अभी बहुत चर्चा में था. इसका आंसर है बैम्बू. बैम्बू को जो है प्लांट की कैटेगरी से हटा दिया गया है. द बेसिस ऑफ DNA फिंगरप्रिंटिंग इज, इट इज़ वेरी इजी, DNA पॉलीमरिज्म, ठीक है, पॉलीमॉर्फिज्म. 98 नंबर क्वेश्चन, ओके. सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज नेशनल रिसर्च सेंटर ऑन सीड स्पाइसेस, यू नो दैट इट इज़ इन अजमेर.
तो ये डुमरा अजमेर में है. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज़ इनकरेक्ट इन रेफरेंस टू कंपोस्ट. कंपोस्ट के बारे में कौन सा जो स्टेटमेंट है वो गलत है. तो द प्रोसेस ऑफ डिकम्पोजिशन इन पिट्स इज स्लो डाउन बाय अर्थवर्म्स. अर्थवर्म्स के कारण तो वो इंक्रीज होता है, स्लो डाउन नहीं होता है. सो ये इसका राइट आंसर है. नेक्स्ट क्वेश्चन, सोलर ऑब्जर्वेटरी इन राजस्थान इज लोकेटेड इन. इट इज़ लोकेटेड इन उदयपुर. इट इज़ ऑल्सो अ वेरी जनरल क्वेश्चन. नाउ जो क्वेश्चन हैं वो सब रीजनिंग से रिलेटेड हैं. इन दिस क्वेश्चन अ स्टेटमेंट इज फॉलोड बाय टू अजम्पशंस. स्टेटमेंट देखिए, दो ही इज फैट येट ही रन्स फास्ट. वो मोटा है लेकिन फिर भी तेज़ दौड़ता है. सेकेंड अजम्पशन है फैट पीपल हैव वीक मसल्स. देखिए ये हम नहीं कह सकते. फैट पीपल जनरली कैन नॉट रन फास्ट. ओके ये हम कह सकते हैं, सॉरी ये हम कह सकते हैं, क्योंकि तभी तो देखिए वो जल्दी भाग रहा है. दो लिखा है ना, दो, यद्यपि जो हिंदी में है. तो इसका सेकंड वाला जो अजम्पशन है वो इम्प्लाइड है इसके अंदर. स्टेटमेंट, शुड देयर बी रिक्रूटमेंट इन गवर्नमेंट सर्विस ऑन द बेसिस ऑफ पास्ट एकेडमिक परफॉर्मेंस रादर देन थ्रू कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशंस. अब आर्ग्यूमेंट्स क्या है इसके फेवर में. यस, इट विल बी बेनिफिशियल फॉर दोज कैंडिडेट्स हु आर अनेबल टू बियर द एक्सपेंसेस. जो उसका जो खर्चा है कॉम्पिटेटिव एग्जाम का वो नहीं उठा सकते, उनके लिए ये चीज़ अच्छी है. लेकिन हम ऐसा तो नहीं कर सकते ना. नो द पास्ट एकेडमिक परफॉर्मेंस कैन नॉट बी मेड ऑन द मेड द बेसिस ऑफ रिक्रूटमेंट बिकॉज देर इज़ नो यूनिफॉर्मिटी इन द असेसमेंट बाय द यूनिवर्सिटीज़. यू नो दिस वेरी वेल कि जो यूनिवर्सिटीज़ है वो अलग अलग जो है उनका क्राइटीरिया होता है पास करने का. तो हम एकेडमिक्स को देख करके किसी को जॉब नहीं दे सकते. तो इसका आंसर है टू, बी ओनली, सेकेंड ओनली. ओके नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर फोर, ऑल ब्रांचेज आर फ्लावर्स. देखिए इसको ध्यान से देखिएगा, ऑल ब्रांचेज आर फ्लावर्स. मुझे लगता है कि आपको ये बनाना आना चाहिए, वेन डायग्राम. और एंड ऑल फ्लावर्स आर लीव्स. ऑल फ्लावर्स आर लीव्स. ओके सो अब इसका कंक्लूजन देखिए, ऑल ब्रांचेज आर लीव्स. जितने भी ब्रांचेज हैं वो लीव्स हैं. बिल्कुल सही, ऑल ब्रांचेज जो हैं वो लीव्स हैं. तो ये तो सही है. सम लीव्स आर ब्रांचेज. जो सम लीव्स हैं वो ब्रांचेज हैं, ये भी सही. ऑल फ्लावर्स आर ब्रांचेज. जितने भी फ्लावर्स हैं वो ब्रांचेज हैं, ये गलत है, बिल्कुल नहीं. ऑल लीव्स आर ब्रांचेज. जितने भी लीव्स हैं वो ब्रांचेज हैं, ये भी गलत है, क्योंकि ये उल्टा पूरे में नहीं जाता है. ठीक है, तो ए एंड बी यानी कि थर्ड इसका राइट आंसर है. ये जो वेन डायग्राम वाले क्वेश्चन है इसको हम आपको सॉल्व करवाएंगे, अच्छे से बताएंगे पूरा कंसेप्ट जिनको नहीं आता है. बाकी ये वैसे बहुत जनरल है और बहुत इजी टाइप का क्वेश्चन होता है रीजनिंग का. ये क्वेश्चन देखिए, अ स्टेटमेंट विथ टू कोर्स ऑफ एक्शन इज गिवन बिलो. यू हैव टू अज्यूम एवरीथिंग इन दिस स्टेटमेंट टू बी ट्रू ऑन द बेसिस ऑफ द इन्फॉर्मेशन गिवन इन द स्टेटमेंट. डिसाइड विच ऑफ द सजेस्टेड कोर्स ऑफ एक्शन लॉजिकली फॉलोज. तो देखिए स्टेटमेंट क्या कहता है, अ लार्ज नंबर ऑफ एम्प्लॉयज हैव गॉन ऑन अ मास कैजुअल लीव इन प्रोटेस्ट अगेंस्ट द कंपनीज न्यू रिक्रूटमेंट पॉलिसी. जो कंपनी की नई रिक्रूटमेंट पॉलिसी है उसके अगेंस्ट जो एम्प्लॉयज़ हैं वो मास लीव पर हैं. ठीक, अब कोर्स ऑफ एक्शन हमारा क्या होना चाहिए. द कंपनी शुड इमीडिएटली विड्रॉ द न्यू रिक्रूटमेंट पॉलिसी. बिल्कुल गलत. ऐसा अगर वो करेंगे तो जो लेबर्स हैं, जो एम्प्लॉयज़ हैं, वो दोबारा से किसी और डिमांड पे वैसे ही मास लीव करेंगे, यानी कि अपनी किसी गलत मांग को भी वो मनवाने लगेंगे. तो ये नहीं कर सकते. ऑल दिस एम्प्लॉयज शुड इमीडिएटली सस्पेंडेड फ्रॉम देयर सर्विस. देखिए सस्पेंड भी नहीं किया जा सकता, तो दोनों कोर्स ऑफ एक्शन जो है वो फॉलो नहीं कर सकते, नाइदर वन नॉर सेकेंड. तो इसका आंसर है थ्री. ओके सो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा. देखिए क्वेश्चन नंबर जो 106 है उसको आरपीएससी ने डिलीट कर दिया है, तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व नहीं करेंगे. ओके